Okay. So you have watched the videos that you haven't watched, like the first few sessions that you have missed. I have started watching right from first session. Okay, so how many of session you have watched till now? Two sessions. Okay. Were you so you are working on the assignment? I mean, the first after the first session, you need to make this I assignment. started working on assignment in last during the last days of December, but I Okay. didn't continue because of my exams. But now I'm this okay. Well, now I'm restarting it, and there will start will ask my doubt. Okay, cool. Just try to do the assignments also, because if you want to do the assignments, you won't get much out of these sessions. Yeah. Okay, guys, so from the today's session, we will start learning Node.js topics basically, and we will be basically learning different stuffs in Node.js, and we'll try to do that. And we will be doing some assignments also, like we had the assignment, but most of you guys haven't done that in the React. So let's just see how it goes, right? So in the today's session, we are going to be understanding basically how web frameworks work, web application works, and I will be testing out how much of knowledge you have in this Node.js, and then we will see how much to discuss about topics, right? So कोई मुझे ये बता दो पहले, तो जैसे कि वीडियो में बहुत अच्छे से बताया था कि अगर किसी कोई बोलता है कि हाउ डज अ वेब एप्लीकेशन वर्क्स, राइट राइट व्हेन आई सर्च दिस google.com इन द वेब ब्राउजर, फ्रॉम टाइपिंग मी google.coms टू द एंड रिजल्ट व्हिच बेसिकली डिस्प्लेज मी दिस गूगल होम पेज, राइट Right, it just display me this Google home page. So, from typing this to this, अगर कोई मुझे डिटेल्स में बता दे क्या चलती है तो पूछ ही लेता हूँ यार, क्योंकि लेट्स जस्ट सी व्हाट आर देयर. सो गौरव वाज देयर आई गेस. या गौरव, तुम ही बता दो. हेलो यस गौरव. या सो व्हेन वी फर्स्ट यू मेंट टू आस्क व्हेन वी सर्च और व्हेन वी पुट द यूआरएल ऑन एड्रेस बार. नहीं, बेसिक यूआरएल एकदम बेसिक से उतार, यूआरएल टाइप करते हैं, उसके बाद क्या क्या होती है. ओके व्हेन वी जब हम यूआरएल टाइप करते हैं तो उसके बाद वेब सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है. देन सर्वर अपने रिक्वेस्ट मतलब वही जो पेज एंड पॉइंट होता है उससे जाता है. फिर देन इट यू नो लोकेट द एंड पॉइंट रिजल्ट एंड लाइक और देन डाउनलोड द पेज एंड डिस्प्ले सेंड इट टू द सर्वर सेंड इट टू द ब्राउजर लाइक दैट. ओके ओके, चलो तो इसको मान लेते हैं ये सर्वर है, राइट गाइस. सो बेसिकली व्हाट हैपेंस इज दैट हियर दिस इज अ ब्राउजर, राइट? सो ब्राउजर इज बेसिकली अ क्लाइंट एप्लीकेशन व्हिच आर गेटिंग बेसिकली व्हिच वी आर दिस आर प्रोवाइडेड बाय द गूगल क्रोम्स एंड all these Mozilla Firefox, and all these are basically nothing but a client application to access the web application, right? तो क्या होती है कि whenever we type a URL out here, like if I have type this particular URL, so what happens is that we all know that these are the domain names which are mapped to the IPs, right? So ये सारी की सारी domains जो name होती है, क्योंकि IP से find करनी है मुझे, google.com करनी है, search करनी है, तो google.com इजी है. अगर मैं तुमको बोलूँ कि भाई 18.266. इस पे जाओ, तो ऑब्वियसली किसी को ध्यान नहीं रहेगी. तो व्हाट दे हैव मेड इज दैट वी बेसिकली नेम्ड ऑल दिस आईपी यूजिंग डोमेन नेम, और वो पूरा डोमेन नेम सर्वर होता है. सो जनरली योर क्लाइंट्स दिस ब्राउजर्स ऑलरेडी कैश ऑल दिस डीएनएस, एंड व्हेनेवर वी टाइप इट बेसिकली गोज एंड चेक दैट व्हाट इज द आईपी फॉर दैट पर्टिकुलर डोमेन. बट इफ इट नॉट कैच, इट विल बेसिकली रन द डीएनएस एंड इट विल गेट द आईपी, एंड देन
the request will goes to that particular IP, right? So when I say IP, that means कि एक program है, एक cloud machine है जहाँ पे कि तुम्हारी server open है, चल रही है वहाँ पे, और मान लो इसकी जो भी IP होगी, जो भी इसकी IP होगी उस पे request जाती है. So वहाँ पे तुम्हारा server होता है, so वहाँ पे तुम्हारी request जाती है, कि HTTP request होती है, right? So ये मान लो एक HTTP request है, and then सर्वर पे जाता है, सर्वर चेक करता है URL कि उसकी जो राउट क्या है. सो वी ऑल नो कि MVC नाम की चीज पे फॉलो होती है, राइट? सो M स्टैंड फॉर मॉडल, V फॉर व्यू, C फॉर कंट्रोलर. सो M जो ये मॉडल्स होते हैं, ये कुछ नहीं होते हैं, ये सारे डेटाबेस होते हैं, DB होते हैं. ये जो व्यू है, ये बेसिकली ये जो जो क्लाइंट साइड पर रेंडर होती है उसको व्यू कहते हैं. और कंट्रोलर्स जो होते हैं, जहाँ पे सारे तुम्हारे बिजनेस लॉजिक लिखे होते हैं, राइट? तो ये जो होते हैं, ये URLs होते हैं, ये राउट्स होते हैं, हर एक राउट पे कंट्रोलर मैप्ड होती है कि ये वाले राउट पे सर्वर को कौन सी कंट्रोलर फायर करनी है. सो अगर तुमने ऑलरेडी, इफ यू गाइस हैव डेवलप्ड दिस वेब एप्लीकेशन, यू ऑल आर फैमिलियर व्हाट आर कंट्रोलर्स, राइट? एंड हाउ टू राइट दैट. सो ये जब मैं google.com जाऊंगा, तो ये होम राउट पे इसकी जो भी कंट्रोलर होगी, सर्वर उसको फायर करेगा. एंड उस कंट्रोलर के अंदर लॉजिक है, ये है कि वो बोलेगा कि ओके, जस्ट उसमें इन्होंने लॉजिक लिख रखी है कि जस्ट सेंड अ वन पेज, राइट? सो इट कैन बी HTML पेज, सो इट कैन बी HTML, लेट मी जस्ट टाइप इन. तो ये बेसिकली एक रिस्पॉन्स रिटर्न करेगा, जो कि बेसिकली कुछ भी हो सकती है, JSON हो सकती है, HTML पेज हो सकती है, और कोई व्यू, और भी कुछ भी हो सकता है, जैसे EGS फाइल्स हम यूज करते हैं व्यू के लिए, राइट? वो EGS के लिए यूज करते हैं. सो वो रिटर्न करती है. तो यहाँ पे हम सिंपली एक वेब पेज और क्लाइंट को देते हैं, और वो रेंडर कर देता है क्लाइंट हमारा, जो कि तुम्हारा वेब ब्राउजर है. तो ऐसे ही होती है, यस, ये पूरी पूरी मतलब बेसिक स्टफ है कि हाउ द वेब एप्लीकेशन वर्क. एंड व्हेनेवर यू आर डेवलपिंग अ वेब एप्लीकेशन, आई मीन यू गाइस हैव आल्सो डू द सेम काइंड ऑफ स्टफ. You need to follow this MVC file structures, and here your view can be a completely different, and that can be a framework like Angular or Vue, or it can be like a library come framework that is React.js, right? So that could be a completely separate. So in these days, modern days, what happens is that, let's just scroll down. What happens is that whenever we develop a web application. So suppose this is a web application, so it has basically two parts. So these are basically divided into two parts, right? In these are basically divided into two parts. So we call this is your we call this as the backend of this application, and we call this as a front end of the application, राइट? तो अगर सारे जगह पे जाओगे, तो सारी जो वेब एप्लीकेशन होती है वो सेपरेट होती है. सो योर फ्रंट एंड इज बेसिकली सेपरेट, कंप्लीटली सेपरेट देन योर बैक एंड. सो यू मे आस्क देन हाउ दिस गाइस कम्युनिकेट विद ईच अदर, राइट? सो दे कम्युनिकेट विद ईच अदर यूजिंग APIs. तो ये दोनों एक दूसरे से APIs के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं. तुम्हारी बैकएंड में लॉजिक लिखे होते हैं, सारा डेटा तुम बैकएंड से देते हो, और तुम्हारी फ्रंटएंड में वो डेटा को हम लोग सिंपली डिस्प्ले करते हैं, एंड व्हाटएवर वी नीड टू डू हम फ्रंटएंड में करते हैं, एंड दीज APIs थ्रू विच वी कम्युनिकेट. सो अगर कोई पूछता है व्हाट आर APIs, सो बेसिकली तुम बता सकते हो कि APIs आर नथिंग बट अ फंक्शन थ्रू विच वी बेसिकली कम्युनिकेट. एक फंक्शन होती है जिससे कि हम एक सॉफ्टवेयर से, मतलब ऐसे नहीं बोलते, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक प्रोग्राम दूसरे प्रोग्राम से कम्युनिकेट कर सकता है, राइट? सो ये वो होते हैं. तो ये ऑब्वियसली इनका नाम वैसे दिया है, एप्लीकेशन प्रोग्रामेबल इंटरफेसेस, जहाँ पे कि दीज इंटरफेसेस थ्रू विच एन एप्लीकेशन कैन कम्युनिकेट विद अदर एप्लीकेशन, राइट? एंड सो दैट दोज आर दे आर APIs एंड नथिंग एल्स. सो ये होगी. तो आजकल के लाइक एवरी एप्लीकेशन दिस डेज आर हैविंग अ फ्रंट एंड एंड द बैक एंड, एंड वी हैव ऑलरेडी लर्न दैट हाउ टू बेसिकली हाउ दिस टू थिंग्स गेट कंबाइंड एंड देन डिप्लॉयड इन द प्रोडक्शंस, राइट? सो
what we are going to learn that we have learned this front end till now in React, right? So we have learned ki we will be learn to develop a web, front end of a web application using React, right? But the back end we will be learning, or I mean you guys have already learned that in the course that is in Node.js, right? So let's just ask, this is a pretty important question. Let me see that how well you guys are familiar with that. Varun, the question was nothing that, but it was just that how a web application works, right? So wo question tha, right? So Varun se pooch lete hain. Varun, Node.js, when I say my backend is in Node.js, so what is Node.js? Pehla question to ye aata hai ki bhai Node.js kya hai, right? So if I ask you that what is Node.js, kya answer hoga, batao, explain karo. Ya maan lo interview mein poochte hain. Node.js basically एक environment create करता है जिससे कि हम backend में भी server पर JavaScript को run कर सकते हैं। तो environment create करता है। एक environment देता है हमें जिसमें हम run करते हैं JavaScript। Okay। तो उससे हम JavaScript को भी backend में use कर सकते हैं as a programming language, जो कि पहले possible नहीं था। So that is Node.js। बड़ी सही है। सही है, तो वरुण ने सही बोला. सो Node.js जो है, Node.js इज नथिंग बट जावास्क्रिप्ट रन टाइम, राइट? सो व्हाट इट डज इज बेसिकली दैट इट एग्जीक्यूट जावास्क्रिप्ट फाइल्स. इट इज जावास्क्रिप्ट रन टाइम. जैसे कि हमारे पास हमारी C++ की कोड होती है, तो उसको एग्जीक्यूट करने के लिए runtime environment you can say, और JavaScript जो है, तो पहले क्या हुई थी, होती थी like earlier what you was that mean if you go back to, okay the spelling is different wrong but no issues of that, but if you go back in the time 5-6 years back, so earlier what used to happen that we used to do front, we used to use JavaScript only in the front end at that time. I mean, thinking of JavaScript, thinking that we will be making servers in JavaScript was really impossible, and that time Java was quite popular for that. I mean, before that PHP was really popular, then Java became popular because it provided the concept of multi-threading and all that. But then came some people thought that we all know that these browser basically JavaScript kaise run karte hain, to inhone bola ki these browsers have a pretty strong JavaScript engines, which basically interpret these JavaScript codes and then it basically run them. But ye sirf aur sirf web browsers ke andar hi hai. So some developer thought, why not take this JavaScript engines out of the web browser and provide the access to some more APIs and networking, the file system and all that, so that we can basically execute JavaScript code out of the browser also. So some people basically develop this crazy thing that is Node.js. So ye basically C++ mein likhi gayi hai, iski bahut sari codes. And if I'm not wrong, something named as Rufus or something, वो library है जिसके ऊपर Node.js majorly develop हुई थी. So if someone asks, you have to answer this is nothing but a JavaScript runtime. And ये same जो Chrome की V8 engine use होती है, वही use होती है इसमें भी. Node.js V8 को use करता है, जो कि तुम्हारी Chrome, Google Chrome की browser engine है. So same उसी इंजन को यूज करता है तुम्हारी जावास्क्रिप्ट रन टाइम, जावास्क्रिप्ट कोड को एग्जीक्यूट करने के लिए. बट इट हैड एक्सेस टू ऑल योर फाइल सिस्टम एंड नेटवर्किंग एंड ऑल दैट, सो दैट अलाउड अस टू बेसिकली क्रिएट सर्वर्स इन, आई मीन टू क्रिएट सर्वर्स इन जावास्क्रिप्ट ओनली, राइट? सो दैट वाज पॉसिबल बिकॉज ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ दिस पर्टिकुलर थिंग दैट इज Node.js. सो ये सही है. तो एक then the question is that of course same like JavaScript be single threaded, as we all know JavaScript is single threaded, and this is also, I mean, Node.js is obviously a single threaded language, right? So there comes the scenario that in what case we should be basically using Node.js as your
Azure server, right? Node.js, किस scenario में हमें Node.js use करनी चाहिए, किस scenario में हमें Node.js use नहीं करनी चाहिए. Like we all know when we say about single thread, it means that at most, there is only one thread that is executing the process. But even though the Java is basically, we all know Java and the Python, these are multi-threaded language, right? Why the concept arise, why they failed, right? Not failed, but this Node.js becomes so popular even that it's nothing but a single-threaded language, right? So, कोई बता सकता है कि what are the scenario where you should be Node.js is more preferable than Java and Python. Those all multi-threaded language. What were the use case where these guys were got restricted and Node.js came on top of it? पता किसी को? Okay, so what happens is that suppose this is your web application, and let's just consider we are using Java here for as a backend, right? So what happens is that it is having a multi-threaded language, right? It has multi-thread, right? So that's okay. But what happens is that ki maan lo yahan pe do user, teen user aaye, and they basically requested for an API, right? So you have a three pool of और तुम्हारी एक प्रोसेस है जो कि तीन चीज की वेट कर रही है, एक API के लिए, एक यूजर की इनपुट के लिए और एक किसी और चीज में बिजी है. तो अगेन एक और यूजर आया और तुम्हें बेसिकली उस रिक्वेस्ट को हैंडल करनी है. मान लो एक और रिक्वेस्ट आई, तुम्हें उस रिक्वेस्ट को हैंडल करनी है. बट आई मीन यू हैव ओनली फोर लिमिटेशन ऑफ थ्रेड इन योर थ्रेड पूल. तो तुमने देखा कि तुमने ऑलरेडी एक यूज केस लेते हैं जहां पे कि तुमने अपने थ्रेड पूल से सारे थ्रेड को यूज कर रखे तुम किसी काम करने में. फिर कोई भी जो रिक्वेस्ट आएंगे वो सारे के सारे वेटिंग में चले जाएंगे क्योंकि तुम्हारी थ्रेड पूल के सारे थ्रेड बिजी हैं बिकॉज दे आर वर्किंग ऑन इट. बट हियर व्हाट हैपेंस इज दैट Node.js डज द सेम थिंग इन अ प्रीटी डिफरेंट वे बिकॉज इट हैज अ सिंगल थ्रेड. सो व्हाट हैपेंस इज दैट व्हेनेवर वी नीड इनकाउंटर अ ब्लॉकिंग स्टेटमेंट और where it think that I need to wait for it, it do not wait, right? It basically receive that request, it send it to its worker, and then it's move forward. And when it say that, okay, man, I'm passing this callback, I'm passing this function whenever this particular event get completed, isko tum mere usme loop mein dal dena, and I will execute this callback, right? So it do not wait for all the waiting process, waiting things to get done. But it just take those blocking statement and it send it to the workers threads, and then it just keep executing the next statement. So here basically in a scenario where there is a multiple APIs call and heavily input output APIs call kind of application, all these multi thread people get do not perform pretty well, but Node.js handle those case really effective, right? So that's where Node.js becomes so popular these days, and in the moving forward it might be overtaking all of these people, right? So that's a case where you should be basically going with Node.js rather than going with this Java and Python. Okay guys, so it was important to know what is a use case where you should be basically using Node.js as your backend, right? So that's really good. So yahan pe aa jate hain ki whatever how we basically develop our web application in Node.js, right? So tumne sabne use kiya hoga bahut zyada hi ki yahan pe ek aati hai express, right? So let's just ask this to Asutosh, what is express? Node.js tum log ne samajh liya ki bhai ek javascript run time mein hai, theek hai. बट अब एक्सप्रेस क्या है? वेब एप्लीकेशन फ्रेमवर्क है. वेब एप्लीकेशन फ्रेमवर्क ठीक है. और कोई बताएगा? वरुण, राहुल, संभवी,
म्यूट कर लो आशुतोष। एक्सप्रेस क्या है, सबने यूज किया एक्सप्रेस बहुत ज्यादा, नोड जस्ट तो समझ में आ गया एक्सप्रेस क्या है। इसमें हम EJS वगैरह यूज करके सिंगल पेज मल्टीपल पेज एप्लीकेशन बना सकते हैं। और ये मतलब नोड के लिए यूज होता है। ठीक। ओके गाइस, सो जैसे राहुल बता रहा है, सो एक्सप्रेस नथिंग बट अ सर्वर फ्रेमवर्क, राइट। तो नोड हमने पता, हमने सबने पता किया कि ये नोड जावास्क्रिप्ट एंड ट्राइम एनवायरनमेंट है, बट जो एक्सप्रेस है ये हमारी सर्वर फ्रेमवर्क है, राइट। तो जो हमारी सर्वर जो चलती है वो हम लोग एक्सप्रेस सर्वर चलाते हैं, राइट। जैसे कि HTTP की सर्वर आती है, हम लोग HTTP सर्वर यूज कर सकते हैं, बट ये एक्सप्रेस सर्वर है जो हम लोग एक्सप्रेस फ्रेमवर्क है जिसको हम यूज करते हैं, राइट। तो ये होगी हमारी सर्वर। सो टू डेवलप अ सिंपल वेब एप्लीकेशन व्हाट वी नीड इज फर्स्ट एक्सप्रेस सर्वर, राइट। सो ओके, पहली चीज ये होगी। दूसरी चीज हमें जो चाहिए होती है वो तो व्हाट वी ऑल नीड इज दैट वी नीड टू क्रिएट राउट्स, राइट। सो वी नीड टू क्रिएट राउट एंड क्रिएट कंट्रोलर and we need to set inform our server to use them, right, to use them. So ek basic web application hoti hai jisko maan lo ki hamari server hai, ek request aayi client se, client side se, and hamari jo server hai usne ek basic html file उसने रिस्पॉन्स दे दिया। तो उसके लिए हमें कम से कम ये चीजें चाहिए होती हैं, कम से कम ये चार चीजें चाहिए करनी पड़ती हैं, राइट। तो पहली जो चीज है वो एक्सप्रेस सर्वर है, वो कि जो हम लोग और इजीली आई मीन वी कैन बेसिकली रिक्वायर दिस एक्सप्रेस इन नोड, बिकॉज नोड के अंदर फर्स्ट यू कैन इंस्टॉल दिस पैकेज, दिस इज NPM पैकेज दैट इज अवेलेबल, एंड देन यू कैन यूज दिस एंड यू कैन क्रिएट योर app or a server, right. And the second thing is you need to define routes, ki kaun se route pe kaun si kaun kaun se route hone wale hain tumhare, right, kaun kaun se routes hone wale hain, and then you need to create controllers for them, and then you need to basically attach these controllers to these particular routes, and then you have to inform तुम्हारे सर्वर को यही पता होना चाहिए कि कौन से राउट पे कौन से कंट्रोलर चलाने कौन कौन से राउट्स हैं जो चीज चल रहे हैं, राइट। सो यू नीड टू इन्फॉर्म योर सर्वर फॉर दैट। सो व्हाट हैपेंस इज दैट व्हेन यूजर गोज टू दिस राउट, योर बेसिकली सर्वर गेट गोज एंड सीज दैट क्या ये राउट डिफाइंड है मेरे पास। सो इट फाइंड दैट यस इट इज डिफाइंड, एंड देन इट फाइंड the attached controllers, and then it runs that controller, and if you we basically serve the pages HTML pages and whatever we need to serve to the front end using these controllers, and that's how it works. So it's pretty simple, but moving forward, if we want to create a more complex web application, we need a database also, right. We need a database also. So we all know that you guys have used something named as Mongo, right? So Mongo काफी नाम सुना होगा सबने, तो थोड़ा इस पे डिस्कस कर लेते हैं कि ये क्या है। So as I've already told you, ये डेटाबेस है। So let's just ask this question to Gaurav. So Gaurav, if I ask what is Mongo, मान लो इंटरव्यू में पूछा गया, तो क्या कैसे एक्सप्लेन करोगे? एंड आई वांट प्रीटी क्लियर, एंड मतलब जितना तुम्हें नॉलेज है ना मोंगो में, जब भी तुम्हें कोई इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछता है ना, तो तुम ऐसे जवाब दो, तुम्हें जितना पता है तुम सब उस चीज को बतानी होती है, ताकि बंदे को पता चले, क्योंकि वो तुमसे बंदे को पता चले तुम्हें पता है। इफ यू नो इट वेरी वेल, जस्ट सेट एवरीथिंग दैट यू नो इन प्रीटी सिंपलर एंड क्रिस्टल क्लियर वे,
And if you don't know, then obviously whatever you know, you need to tell that. Yes, Gaurav, then tell me. Okay, so Mongo is a NoSQL database. Mm-hmm. Okay, and we store data in the form of collection in it. Mm-hmm. And it is, yeah. That's all. Yeah, that's it, I guess. Okay, so that's okay. But like you can say that Mongo is a NoSQL databases where we store data as in a BJSON, that is the binary JSON, which means that we store data in a key value pair. And in the form of collection, it is directly indicated that it will store in the key value pair. No? So that collection doesn't specify a key value pair, right? Collection of data can be in different formats, right? Not collection, I forget that name. What do we call it? JSON? No. Document based. Document. Yeah, you can say documents. Yeah, sorry. That will be pretty okay. But ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है. तो इस पे एक कुछ मैं इंटरव्यू दे रहा था जिस कंपनी में अभी हूँ. तो यहाँ पे बहुत ही मतलब दे रियली आस्क क्वाइट अ लॉट ऑफ क्वेश्चन. बट अगर तुम किसी भी कंपनी में इंटरव्यू दोगे ना बैक एंड रोल के लिए तो बहुत मतलब डेटाबेस से बहुत क्वेश्चन पूछते हैं तुम्हारे. तो चलो मैं पूछ लेता हूँ. तो अगर ये पता होनी चाहिए तो ये बताओ कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एसक्यूएल एंड नोएसक्यूएल डेटाबेस. And when I say, don't just say that those are SQL uses row and column to store data while these particular people uses JSON or a document based key value pair to store data. So let's just have a pretty good discussion over this. What is the difference between NoSQL and SQL database? उसमें another like that और जो ये हमारा ये MongoDB is a NoSQL होता है ये इसमें हम relations नहीं create कर सकते I guess relations create नहीं कर सकते हो क्या बात कर रहे हो सर ने तो पूरा एक वो किया है ना one to many सर वो तो कर सकते हैं मतलब उस type में नहीं कर सकते ना जैसे हम उसमें table के उसमें कर सकते हैं but इसको explain कैसे करोगे interviewer को मतलब बतानी पड़ेगी ना ऐसे तो नहीं बोल सकते और एक हो जाता है भाई कि वो डाटा भी वैसा है डॉक्यूमेंट है की वैल्यू पेयर में है वो टेबल्स में आता है ये वो ही तो पहला ही पॉइंट हो गया हां और और तो ध्यान नहीं आ रहा भाई मतलब और तो नहीं पता वैसे चलो ठीक है किसी और को पता है वरुण कोई और कोई भी एक पॉइंट ऐड करना चाहेगा इसमें वरुण आशुतोष गौरव संभवी Let me say this. Whenever you are, ये तो चलो ठीक है. I mean, कोई भी बड़ी कंपनी में जब जाओगे तो सिस्टम डिजाइन का इंटरव्यू होता है तो ये बेसिक होती है. तो वो लोग बोलेंगे कि सिंपल एक एप्लीकेशन बना लो का डिजाइन बताओ तो तुम्हें उसमें डेटाबेस यूज करनी है. अब वहाँ पे तुम्हें क्लियर कट पता होनी चाहिए कि वहाँ पे उस सिनेरियो यूज केस में कौन सा डेटाबेस यूज करने वाले हो वेदर एसक्यूएल और नो एसक्यूएल. अगर तुम्हें SQL यूज करने वाले हो तुम्हें बतानी होती है कि SQL क्यों यूज करने वाले हो. अगर तुम्हें NoSQL यूज करने तुम्हें बतानी होता है तुम NoSQL क्यों यूज करने वाले हो. सो अगर तुम्हें डिफरेंस ही नहीं पता होगी तो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट इसमें मैं ये ऐड करना चाहूंगा कि जैसे हमें कौन सा डीबी सिलेक्ट करना चाहिए हम कैसे बता सकते हैं कि अगर हमें बहुत अच्छे से डिफाइंड है हमें कि कैसे हम डेटा स्टोर करेंगे क्या क्या चीजें हमारे डेटाबेस में होंगी अगर वो लिमिटेड है काफी स्पेसिफिक है तो हम SQL डेटाबेस के साथ जाते हैं और अगर वो लिमिटेड नहीं है मतलब एंडलेस स्ट्रीम तक जा सकती है यूजर का हम बहुत सारा डेटा स्टोर करने वाले हैं
तो हम डॉक्यूमेंट बेस्ड डेटाबेस का यूज करते हैं जो कि NoSQL डेटाबेस है, जैसे कि MongoDB. तो कौन वरुण था ना, वरुण थे ना तुम? हाँ जी हाँ जी. तो वरुण ये एक एक डिफरेंस है इन दोनों का, बट ये वो नहीं, ये एक वो नहीं पैरामीटर नहीं हो सकता है जज करने का, कि अगर तुम ये बोल रहे हो ना कि अगर बहुत सारे स्पेसिफाइड है तो SQL यूज करनी चाहिए, ये कोई सीन नहीं होती है, ये एक डिफरेंस है, बट ये ऐसा तो हम नहीं बोल सकते, क्योंकि डिफाइंड है तो हमें SQL यूज करनी है, नहीं डिफाइंड है तो हमें, ये एक पैरामीटर नहीं होता डिफरेंस क्रिएट करने का, ये एक डिफरेंस है, ऐसा होता है, बट ये कोई पैरामीटर नहीं होता जिससे कि तुम बोलोगे कि हम मैं ये SQL जज करने वाला, क्योंकि ये हो सकता है कभी डिफाइंड है तो हमें SQL यूज करनी है, क्योंकि जो डिफाइन करती है वो अदर चीजें डिफाइन करती है, ना कि ये पैरामीटर डिफाइन करती है. तो ये एक डिफरेंस है. तो जैसे वरुण ने बोला कि SQL में क्या होती है डायनेमिक, हम वो टेबल्स में डायनेमिक फील्ड क्रिएट नहीं कर सकते हैं, मतलब कुछ नाउ ओरेकल के लेटेस्ट मॉडर्न डेवलपमेंट में कुछ हुई हैं जैसे कि हम यूज कर सकते हैं, बट वी कैन नॉट क्रिएट डायनेमिक फील्ड्स इन योर SQL, आई मीन योर डेटाबेस स्कीमा, बिकॉज यू नीड टू डिफाइन देम बिफोर यूजिंग देम राइट इन SQL, बट इन डॉक्यूमेंट बेस्ड और NoSQL डेटाबेसेस यू कैन क्रिएट डायनेमिक फील्ड्स एट रन टाइम एट फ्लैग. तुम कभी भी एक तुमने स्कीमा बनाई है, तुम कभी भी उसमें कितने भी फील्ड ऐड कर सकते हो. तो ये एक डिफरेंस है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छा डिफरेंस है, बट ये एक डिफरेंस है. चलो और बताओ. और इसके वजह से ये मतलब जो पॉइंट है वो मेजरली जो है, जो मेन डिफरेंस होता है जिसमें कि हम डिसाइड करते हैं कि हमें कौन सी DB यूज करनी चाहिए, यही एक पॉइंट है जो कि लेड करता है उस चीज को जिसके वजह से हम डिसाइड, जो मेन फैक्टर है. तो वो ये होती है कि जैसे कि हम, तो जो मेन डिफरेंस होती है वो ये होती है कि ऑल योर SQL, आई मीन ऑल यू गाइस नो एसिड प्रॉपर्टीज, व्हाट आर एसिड प्रॉपर्टीज, सबको पता है? यस. ठीक है, तो जिसको नहीं पता है, तो एसिड प्रॉपर्टीज होती है एटॉमिसिटी, कंसिस्टेंसी, आई थिंक इंटरपोलेटी और डी का क्या होता है पता नहीं, कुछ होती है, ड्यूरेबिलिटी होती है. हां, ड्यूरेबिलिटी, आइसोलेशन, ड्यूरेबिलिटी, इंटीग्रिटी और ड्यूरेबिलिटी. हाँ, तो तुम्हारा जो डेटाबेस है ना, डेटाबेस है वो पहले तो उसके सारे ट्रांजेक्शन एटॉमिक होनी चाहिए, दैट मींस अगर सारे चीज कंप्लीट हुए तो जाके तुम्हारी फाइनल कमिट तुम बोलते हो कि ये सक्सेस हुई है, अगर बीच का कोई भी कमिट फेल, मतलब प्रोसेस स्टेप फेल होती है तो हम रोल बैक कर देते हैं उसे, तो उसको हम लोग कमिट नहीं करते हैं, बोलते हैं कि ये ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल नहीं हुआ है राइट, तो उसको एटॉमिसिटी बोलते हैं. फिर ड्यूरेबिलिटी आती है कि मतलब वो परसिस्ट करे डेटा का कुछ भी फॉल्ट टॉलरेंट हो वो परसिस्ट करे, ठीक है. और कंसिस्टेंस रहनी चाहिए, मतलब कि डेटा की जो वैल्यू है, इफ तुम्हारा नाम तुम्हारा नाम अगर एक्स वाई जेड है तो एक्स वाई जेड ही रहेगा अक्रॉस ऑल द प्लेटफॉर्म्स, ये नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे तुम्हारा नाम एक्स वाई जेड दिखा रहा है कहीं और पे कुछ और दिखाना स्टार्ट करते हैं राइट. सो जो SQL डेटाबेसेस होते हैं वो एटॉमिक प्रॉपर्टीज को होल्ड करते हैं एट एवरी टाइम, योर डेटाबेस फॉलोज योर एटॉमिक प्रॉपर्टीज राइट. But in NoSQL, it doesn't guarantee at every transaction that your database will be atomic, your database will follow atomicity. But it says that over a period of time, it will be in atomic state. That means that हो सकता है कि तुमने एक post upload किया, उसमें अभी 10 view है, but किसी के platform में 11 view दिखा रहे हैं अभी तुरंत कुछ टाइम पे अपलोड होने के बाद, बट आफ्टर पीरियड ऑफ टाइम वो सारे व्यू सेम हो जाएंगे, वो डिफरेंस है वो मतलब वो कंसिस्टेंसी हो जाएगी. बट अगर तुम बोलो कि नहीं हर एक टाइम पे मुझे कंफर्म है कि ये एटॉमिसिटी होल्ड करेगा, तो NoSQL का जो मेन, सबसे बड़ा मेन डिसएडवांटेज, मतलब सेकेंड बड़ा डिसएडवांटेज है वो ये है, मतलब ये डिसएडवांटेज है, बट इसके जो फायदे हैं वो अगला पॉइंट में ही होगा. तो ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज लेके आता है. सो व्हेनेवर यू नीड यूज केस, लाइक यू आर इन अ फिनटेक कंपनी, यू नीड की क्रिएट अ डेटाबेस, ऑल दिस डेटाबेसेस दैट ऑल दिस फिनटेक एप्लीकेशन यूजर्स लाइक Paytm, PhonePe एंड ऑल दैट, इवन माय कंपनी दैट इज Paymentus, दे यूज फॉर स्टोरिंग ऑल द ट्रांजैक्शंस, दे यूजेस ओरेकल डेटाबेस दैट इज SQL डेटाबेस, बिकॉज़ दे कैन नॉट टेक रिस्क. यहां पर नहीं हो सकते तुम्हारे अकाउंट में भी 1000 दिखा रहा है, उस टाइम पास से 2000 हो जाए, so they cannot, I mean that use case cannot handle that. So whenever the consistency is more important for you, rather than having some other disadvantage that SQL provide, you go with SQL, right? So that's one major advantage of SQL and one disadvantage of
NoSQL databases. ये security based हो गया फिर. अगर हमको more secure application चाहिए तो हम. नहीं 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 सिक्योरिटी अलग चीज होती है. कंसिस्टेंट डेटा. यस कंसिस्टेंस ऑफ डेटा अलग चीज होती है. सिक्योरिटी अलग चीज. सिक्योरिटी मतलब डेटा को सिक्योर प्रिवेंट करके रखना, उसको बचा कर रखना, सिक्योर करना. यहाँ पे तुम्हारा डेटा ही कंसिस्टेंट नहीं है. तुम्हारी जो स्टेट है डेटाबेस की वो कंसिस्टेंट नहीं है अक्रॉस मल्टीपल प्लेटफॉर्म. बिकॉज दीज एप्लीकेशन फोन पे आई मीन मिलियंस ऑफ ट्रांजेक्शन आर हैपनिंग एट एवरी सेकेंड. And that means that there are millions of, I mean, not millions, there are thousands of database servers that are running. So when you are managing thousands of database servers at a single time, your data should be consistent to all these thousand servers at a single commit. मैंने एक सर्वर का ट्रांजेक्शन किया या रीडर राउट राइट का, वो सारे thousand servers, database server के क्रॉस कंसिस्टेंस होने चाहिए. But if you are using NoSQL, it might be possible that in one of the database servers, that data is not consistent as of now, but it will get consistent over a period of time. So that is the NoSQL, that is the feature, right? So if I am basically developing a YouTube kind of application, I can afford that NoSQL because it doesn't matter. As of now, I can have a 2 views, 10 views. If there one place it is showing the only 8 views, but I know after a period of time, it will get consistent. So in that use case, I can use NoSQL databases, right? So ye jo hai, wo major issue hoti hai, right? तो क्लियर है. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है. अगर कभी भी कोई सिस्टम लेने क्वेश्चन पूछता है या ये मेजर डिफरेंस पूछता है तो अगर ये बताओगे दैट मींस दैट यू नो दिस थिंग प्रीटी वेल, राइट? ठीक है. तो अब ये तो होगी, बट स्टिल ये काफी पॉपुलर है NoSQL databases. और ये मेजर अगर इशू है तो ये इतने पॉपुलर क्यों है? तो ये क्या एडवांटेजेस, इनके सबसे बड़े एडवांटेजेस क्या है? तो सबसे बड़ा एडवांटेज जो है NoSQL database का वो ये है कि इनकी हॉरिजॉन्टल स्केलिंग हो सकती है, बट एसक्यूएल डेटाबेसेस की हॉरिजॉन्टल स्केलिंग नहीं हो सकती है, पॉसिबल ही नहीं है. वर्टिकल स्केलिंग होती है. तो आई मीन ये चीज पता होगी सबको कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्केलिंग क्या होती है. चलो पूछ लेता हूँ, प्लीज एक बार बता दो. अच्छा चलो बता देता हूँ मैं. तो हॉरिजॉन्टल स्केलिंग मतलब ये होती है कि मान लो कि तुमने एक एप्लीकेशन बनाई और उसके अभी 100 यूजर्स थे, तो तुमने अपने सारा डेटा एक ही डेटाबेस सर्वर में रख रखा है. अब कल को वहाँ पे 1 मिलियन डेटाबेस आ गए तो अब वो पॉसिबल है नहीं. अगर तुम्हें स्केल करनी है, तुम्हारी डेटाबेस कैपेसिटी को बढ़ानी है, तो इसका बढ़ाने का 2 तरीका है. आइदर तुम बहुत बड़ा हार्डवेयर खरीद लो, सिस्टम खरीद लो जिसकी कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, एक ही सिस्टम पे स्टोर हो जाए, और आइदर तुम 10 मीडियम मतलब छोटे छोटे कंप्यूटर को ऐड कर दो. तो हॉरिजॉन्टल स्केलिंग ये होती है जब हम नंबर ऑफ रिसोर्सेज को ऐड करते हैं, सेम रिसोर्सेज को ऐड कर देते हैं स्केल करने के लिए. तुम्हारा एक हॉल है, उसमें 10 लोग बैठ सकते थे, अभी 20 लोग बैठने हैं. तो तुम क्या कर सकते हो कि या तो तुम उस हॉल को बड़ा बना दो, है ना, 2-4 हॉल को, मतलब या तो उसी सेम हॉल को बड़ा बना दो, या फिर तुम एक काम करो कि मतलब वैसे 4-5 हॉल बना दो और वो जो 10 बंदे थे उनको एक 10 अगर बढ़ रहे हैं तो दूसरे हॉल में शिफ्ट करना स्टार्ट कर दो. सो आई मीन एक्वायरिंग एडिशन ऑफ न्यू रिसोर्सेज is called horizontal scaling, जहाँ पे तुम 10 कंप्यूटर लेके आ गए और तुमने उस सारे 1 मिलियन डेटाबेस को डाल दिया उन 10 कंप्यूटर्स में. बट वर्टिकल स्केलिंग ये होती है कि तुमने एक ही कंप्यूटर की कैपेसिटी को इतना बढ़ा दिया कि वो अब 1 मिलियन यूजर को होल्ड कर सकता है. सो वट हैपन्स इज देर आर ऑब्वियसली देर विल बी लॉट ऑफ चैलेंजेस वेन यू विल बी डूइंग हॉरिजॉन्टल स्केलिंग बिकॉज यू आर distributing your database across multiple computers or to very precise multiple servers, but there will be challenges. But when I say vertical scaling, that means your database is still in the same computer, but you have increased the capacity and capacity of your computer, right? So isko kehte hain vertical scaling. So I think ye clear hai vertical scaling kya hoti hai, horizontal scaling kya hoti hai. तो SQL जो डेटाबेस है ये Oracle है. Oracle एक monolith application है, that means यहाँ इसकी हम vertical scaling कर सकते हैं. SQL database की white MongoDB highly support ये horizontal scaling and ये vertical होती है. तो सबसे बड़ा जो disadvantage है इस SQL databases की, जो कि जिसके वजह से MongoDB इतने popular हुए और ज़्यादा persist नहीं कर पाए. Whenever there is something very big change in the technology world, you see a direct effect over the development of technology and the technology get modernized, right? So these development of NoSQL was that technological development in the field of database which led to
I mean the boom of all this technological technology world that we saw today. So यहाँ पे ये horizontal को support करती है, तो ये दो difference है जो कि काफी major है, जो कि तुम्हें पता होने चाहिए, right? तो clear है ये दोनों difference? और तीसरा जो difference बताया था वरुण ने कि ये dynamic support करते हैं बहुत ज्यादा Mongo, but ये dynamic field support नहीं करते. और एक I think गौरव भी बता रहा था कि यहाँ पे हम we have a concept of foreign keys and secondary keys or like that. But in NoSQL databases, there is no concept of having a foreign key, secondary keys or like that, right? So there are no concept of keys in these fields. Okay, guys, so clear है? ये चीजें काफी clear होनी चाहिए अगर ये पूछता है तो. कोई question है किसी का इस particular चीज में? Horizontal scaling मतलब किस angle से better है vertical scaling के मुकाबले, मतलब थोड़े केस एग्जांपल केस मिलेंगे? वर्टिकल स्केलिंग अभी तुम्हारे पास एक कंप्यूटर है तुम्हारे, और वहां पे मान लो अभी तुमने थोड़े बहुत डेटाबेस डाल रखे हैं. अब मैं बोलूं कि तुम एप्लीकेशन क्रिएट करो, वहां पे उसके 10,000 यूजर्स हैं, तो अगर उसको इंक्रीज करनी है तो तुम्हारे पास क्या ऑप्शन है? 10,000 यूजर्स तो बहुत कम वॉल्यूम है, वो तो कोई भी डीबी हैंडल कर सकता है इजीली. 10 लाख बोल लेते हैं ना, फिर स्केल कर लेते हैं ज्यादा. बट अब स्केल करनी है, क्वेश्चन ये आता है कि स्केलिंग कैसे होती है इसमें वेब टेक्नोलॉजीज में, राइट? तो अगर है तो अगर नॉर्मल यूज केस में बता रहा हूँ तो तुम उसको कैसे, तुम्हारे पास दो ऑप्शन होंगे, वो दो ऑप्शन क्या होंगे? या तो तुम दो तीन कंप्यूटर हम जो एक सेकंड, मतलब आप कह रहे हो कि जो हम MySQL वगैरह या कोई भी SQL डेटाबेस यूज कर सकते हैं उसको हम डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते, है ना? यस यस, वी कैन नॉट डिस्ट्रीब्यूट द डेटाबेसेस अक्रॉस डिफरेंट मशीन्स. और वो डिस्ट्रीब्यूट इसलिए नहीं कर सकते बिकॉज़ डेटा कंसिस्टेंस नहीं रहेगा इसलिए. ऑब्वियसली क्योंकि वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते इसलिए ज्यादा कंसिस्टेंस होते हैं. बट वो जो डेटा कंसिस्टेंसी वो इसलिए है क्योंकि ये सारी चीजें इसमें नहीं होती है इसीलिए ज्यादा कंसिस्टेंसी होती है. एंड ये फैक्ट है ऑब्वियसली, अगर ज्यादा अगर ये मोंगो डेटा NoSQL डेटाबेस अगर 10 अक्रॉस 10 मतलब 10 सर्वर्स के अक्रॉस डिस्ट्रीब्यूटेड है तो दैट्स व्हाई वो इनकंसिस्टेंसी वाली चीज है वो उसके वजह से आती है. तो सिस्टम डिजाइन में आगे चल के एक बहुत बड़ा थ्योरम है, शायद तुमने पढ़ा भी होगा, तुम लोगों ने कैप थ्योरम करके आती है, कंसिस्टेंसी अवेलेबिलिटी एंड परसिस्टेंस. तो ये बोला गया है कि एट एनी पीरियड ऑफ टाइम ओनली टू ऑफ दिस two state out of these three will be available. तो तुम्हारी जो application की state है हर एक particular time पे ये तीनों में से तीनों नहीं हो सकती. Your application cannot be persistent, available and consistent at any period of time. Only two can be happen. If it is consistent, either it can be consistency and availability or consistency or persistence. ठीक है, एंड ये तो हो सकती है. तो हमें choose करनी होती है इन तीनों में से दो चीज की जो हम highly preferable करते हैं. तो ये जो SQL databases हैं ये बेसिकली कंसिस्टेंसी और बेसिकली परसिस्टेंस ये दो चीजों की अवेलेबिलिटी ये इनमें ये दोनों को फेवर करते हैं. बट और ये NoSQL है ये दूसरी चीज को फेवर करते हैं. तो ये दिस थ्योरम इन योर कॉलेज डेज, क्या तुमने अपने कॉलेज टाइम मतलब अपने कॉलेज में पढ़ा था क्या, फिर कहीं से और से थ्योरम? मेरे कॉलेज में कोर्स था, पढ़ाया था डिस्ट्रीब्यूटर सिस्टम, बट मैंने उसमें ध्यान नहीं दिया था. बट उसने पढ़ाया था कैप थ्योरम, बट जब मैंने दोबारा पढ़ा तो मेरे को थोड़ा थोड़ा ध्यान आया कि हाँ ऐसा कुछ पढ़ाया था. बट बाद में मैंने इंटरव्यू में पहली बार सुनी है. क्या थ्योरम का नाम क्या बताया आपने, एक बार फिर से रिपीट करना. कैप थ्योरम हां मैन सीएपी कंसिस्टेंसी अवेलेबिलिटी एंड परसिस्टेंस. तो ये अगर सिस्टम डिजाइन के इंटरव्यू देने जा रहे हो तो अगर ये पता नहीं है फिर तो कुछ नहीं होने वाला है. तो ये जब मैं जिस कंपनी में हूँ उसकी मेरी थर्ड राउंड की इंटरव्यू थी, तो मैंने शायद सबको ही मिला था वो वाला कोर्स जो फहीम से मिली थी ना, एजुकेटिव से सिस्टम डिजाइन का कोर्स मिला था, उसमें पढ़ाया था. तो उस समय दिया था इन्होंने, तो उसमें वहां पे मैंने पढ़ी थी पूरी अच्छे से कैप्चरम. कोडिंग निंजा ने दिया था यार उस समय एजुकेटिव पे, शायद सबको नहीं दे रहे थे. सेलेक्टिव लोगों को मिला. ओके गाइस, सो टेस्ट वगैरह कंप्लीट थे. तो ये पूरी की पूरी थोड़ी हाई लेवल की डिस्कशन होगी, बट ये जरूरी है, पता होगा तो काफी सही है. बट ये है कि ये आगे चल के किसी
अच्छे कंपनी में इंटरव्यू दे रहे हो तो ये चीजें पता होनी चाहिए, क्योंकि जनरली सिस्टम डिजाइन के क्वेश्चन पूछते हैं लोग। तो इतना डिस्कशन काफी सही है अभी। आज हमने सेशन में मतलब बेसिक्स ऑफ वेब टेक्नोलॉजी समझा कि कैसे वो होते हैं, काम करते हैं। फिर हमने पढ़ा कि कैसे डेवलपमेंट होती है, तो पढ़ा कि बैकएंड एंड फ्रंट एंड इनकी डेवलपमेंट अलग अलग होती है किसी भी वेब एप्लीकेशन की, एंड दे कम्युनिकेट थ्रू ईच अदर थ्रू एपीआईज। देन वी ऑल नो दैट व्हाट इज एपीआईज। देन वी सी दैट इन आवर हियर वी स्टडीड इन फ्रंट एंड द टूल दैट वी यूज इज रिएक्ट, and we had all the discussion over this, and the backend we use Node.js. We all discussed that what is Node.js, which is nothing but a JavaScript runtime environment which uses Chrome V8 engine, the same that is there in Chrome, Google Chrome. Then we understand what is Express, that is nothing but a server framework that is available in Node.js, just like HTTP also. Then we understand that how to create a web application. For that, basically, we most of everyone follows this MVC structure, that is model, view, and controller. And we basically create routes and we have controllers. Yes, Gaurav? ये जो MVC model view controller वाला है, ये design pattern है या architecture है ये? तो इसमें जैसे मैंने और भी देखी हैं, जैसे ये MVC तो ये हम भी follow कर सकते हैं, जैसे MVC है इसमें model view controller, तो ये view हमारा क्या हो गया, हमारा front end हो गया। हाँ and the models are the models which we have described here or controllers are okay. तो बट मुझे ये समझ नहीं आता इसमें, जैसे ये एक ही उसमें है मतलब और भी मैंने थोड़ा गूगल देखे थे मैंने, तो उसमें से MVVM है, ये सारे ये भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं या ये सिर्फ स्ट्रिक्टली MVC फॉलो करता है? नहीं नहीं मतलब आजकल के सारे लोग तो MVC फॉलो करते हैं, बट और भी हैं, किसी XYZ लोग हैं वो फॉलो कर सकते हैं, तो और भी आर्किटेक्चर है किसी भी एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए, तो वो भी फॉलो कर सकते हो। MVC most popular है, right? तो ये हमने कर लिया, फिर हमने काफी अच्छा डिस्कशन किया डेटाबेस में, डेटाबेस के बारे में कि बेसिकली NoSQL SQL डेटाबेस क्या होते हैं, डिफरेंस क्या होती है मोंगो और मोंगो। हमने स्टार्ट किया था व्हाट इज मोंगो डीबी, then we had a discussion that what is the differences, key difference between SQL database and NoSQL database, where we discuss primarily that to ab I think koi ye jaake nahi bolega sirf ek line ki wo row column mein hote hain aur ye documents mein hote hain, I think ab to mat bolna kam se kam ye, to abhi jaake bata dena acche se ye kya hote hain, jo major difference hoti hai, jo advantage hoti hai SQL ki wo atomic properties hold karte hain, while mongo database they say that we cannot guarantee that atomic properties will hold, but it will be over a period of time your data will be consistent across all these things. Then we learned that yes, Anshu, once I was asked which is better, SQL or NoSQL, I didn't have the answer for that. I mean, I knew the difference, but if I am asked which is better, what should I say? Just a that minute. That depends. I guess the best answer would be that depends. It depends on implementation. Use case. Now you can answer that pretty well. That what is your use case? Tell me the use case. I will tell you what is the best. Also, charger. Now you can answer this, right? You have all the tools. Okay. So we can say that when we need scalability and you know, but अगर किसी ने ये पूछ दिया कि मेरी application है जिसमें मेरे को, जैसे तुमने बताया कि तुम्हारा कौन सी company payment है, so they need a consistent data, तो ये भी points भी हम दे सकते हैं ना ऐसे? हाँ ऑब्वियसली, जितने भी फिनटेक कंपनीज है जैसे कि जो कि ट्रांजेक्शन बैंकिंग ट्रांजेक्शन से रिलेटेड है, चाहे जहाँ पे कि तुम्हारी तुम ये अफोर्ड नहीं कर सकते हो कि तुम्हारा डेटा फॉर माइक्रो सेकेंड तुम्हारी डेटा, मतलब माइक्रो सेकेंड तो ज्यादा कम हो, मतलब एक सेकंड के लिए भी तुम्हारा डेटा इनकंसिस्टेंस हो, अगर तुम अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो फिर गो विथ एसक्यूएल। बट आज के केस में क्या होती है, लाइक when I was telling this answer to my interviewer, then I asked that how these guys, I mean, they said that we work in MongoDB also. So I asked then how you handle this use case. So that time they didn't told me. I mean, obviously they said that when you will join the company, we will let you know. But then I realized that nowadays any application, they do not use a single databases, right? I mean, when I'm working in MongoDB and that's a payment platform company, then how the hell they are handling this case? So what happens is that nowadays these companies do not use a single database,
these companies use I mean they have a different use case and for a different use case they use different databases. तो पेमेंट की जितने भी यूजर्स की पेमेंट को हैंडल डिटेल्स स्टोर करनी है उनके लिए ये लोग डेटाबेस यूज एसक्यूएल यूज करते हैं, ओरेकल यूज करते हैं और वहाँ पे सारा चीज स्टोर होती है. बट बाकी सारे चीज जैसे कि कितने मर्चेंट्स हैं तुम्हारे डेटाबेस में, तुम्हारी एक बंदे की कितनी बिल ड्यू है, लाइबिलिटीज एंड देन उनकी हिस्ट्री, जो कि हिस्ट्री ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ऑब्वियसली कंसिस्टेंसी हो जाएगी जो कि फ्रीक्वेंटली रीड एंड राइट नहीं होती है. तो टॉमसिटी का मतलब क्या होगा कि होल्ड वो करेगी जहाँ पे फ्रीक्वेंट रीड एंड राइट हो रही है वहाँ पे और वो चीज जो कि इम्पोर्टेंट है. तो जो तुम्हारा यूजर का पेमेंट है, जैसे पेमेंट बंदे ने किया वो सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ, तुम्हारी अपडेट करनी, ये सारी की सारी चीजें जो है वो ओरेकल में रहती हैं. बट तुम्हारे डेटाबेस में तुम्हारे प्लेटफॉर्म पे कितने सारे मर्चेंट्स हैं, कितने सारे बिलर्स हैं, कितने एक एक पर्टिकुलर मर्चेंट की क्या लाइबिलिटी कितनी है, उसकी हिस्ट्री क्या है, वो सारा चीज वो क्या होती है, वो ये लोग स्टोर करते हैं तुम्हारे मोंगो डेटाबेसेस में. सो इवन योर पेमेंट दैट यू मेक दोज आर देयर इन ओरेकल फॉर सम पीरियड ऑफ टाइम दैट इज आई गेस 2 days एंड आफ्टर 2 days दे मूव दोज डेटा इन द मोंगो डीबी बिकॉज मोंगो डीबी ऑब्वियसली दे कैन नॉट डू हॉरिजॉन्टल स्केलिंग, दे नीड अ वर्टिकल स्केलिंग एंड दैट्स रियली हाईली नॉट इफेक्टिव वे टू डू स्केलिंग थिंग इन मॉडर्न डेज. Right, so that is the use case. That's how they handles these days. So, एक particular use case के लिए अगर तुम ये बोलो कि तुम्हें fintech company है तो MongoDB use नहीं करने वाले, SQL use करने वाले, तो वैसा नहीं होता है. ये लोग use case के लिए तुम्हारे database define होते हैं. And all these companies they uses something named as microservices architecture. Many of you guys are not familiar with that. So, वहाँ पे जो तुम्हारी चीज है और ज़्यादा तुम्हारी इस पॉसिबिलिटी को एड ऑन कर देती है कि तुम मल्टीपल यूज केस के लिए मल्टीपल डेटाबेस यूज कर सकते हो. तो ऐसे होती है. एंड एक यूजर की अगर मुझे सिर्फ ये निकालना हो कि उसकी लास्ट 10 ट्रांजैक्शंस क्या है तो ये वाला डाटा मैं कहां स्टोर करूंगा, कौन से वाले डीबी में? ये तो तुमने एक ट्रांजैक्शन किया, वो 2 दिन तक मोंगो में रहती है, ओरेकल में रहती है एंड आफ्टर 2 days इट गोज बैक टू द मोंगो डीबी. राइट, सो why 2 days because that is the latest read and write, so it might be possible that you can make multiple read and write queries for that and that make a data inconsistent. So I want to transfer that into store that in the MongoDB, but after 2 days I can move that because now you are not going to, I mean for that particular transaction you cannot going to roll back, right? So you cannot make a transaction and after 2 days you can claim that okay man, I mean if you claim obviously then that's a different use case that can be handled. But if you want to roll back your transaction after 2 days, generally I can give you the info of that, but there is a very less possibility that I will be rolling back that transaction if it's successful. Every company should have their policies. Like yeah, वो तो. और मान लीजिए एक और केस है जिसमें कि मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि किस किस यूजर ने XYZ ट्रांजेक्शन के दौरान एक पर्टिकुलर कूपन कोड यूज किया. तो ऑब्वियसली कूपन कोड से रिलेटेड डेटा मैं नो एसक्यूएल डेटाबेस में रखूंगा और ट्रांजैक्शन से रिलेटेड डेटा मेरा एसक्यूएल डेटाबेस में होगा. अब ये दोनों डेटा मुझे चाहिए एट द सेम पॉइंट इन पर्टिकुलर किसी फंक्शन में, तो मैं कैसे इसको दोनों को लेकर के आऊंगा, मतलब कैसे, मतलब रिलेशन कैसे बन रहा होगा दोनों से डाटा निकालने का एक साथ? नहीं तो तुम्हारी जो सर्विस जो कि कौन सा कूपन कितने लोगों ने यूज किया है, वो जो एपीआई होगी वो जिस वो जो एपीआई जहाँ लिखी होगी ना वो एक सर्विस होगी और वो सर्विस कम्प्लीटली माइक्रो सर्विसेज होती है. मतलब ये लोग जो बनाते हैं माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर होते हैं, दैट मींस तुम्हारी जो एक एप्लीकेशन होती है वो डिवाइड होती है मल्टीपल स्मॉल माइक्रो सर्विसेज सर्विसेज में जिसको हम माइक्रो सर्विस कहते हैं और वो सारे इंडिपेंडेंटली काम करते हैं. तो अगर तुमको ये पता करनी है कि तुम्हारी कौन कितने लोगों ने कितने कूपन ले रखे हैं तो वो एक उसके लिए सिर्फ एक माइक्रो सर्विस होगी जिसके पास एक्सेस होगा नो एसक्यूएल डेटाबेस का. और तुम्हें अगर ट्रांजैक्शन का वो करनी है तो वो एक डिफरेंट माइक्रो सर्विस होगी जो कि जिसके पास एक्सेस होगा तुम्हारी एसक्यूएल डेटाबेस का. तो जब तुम एक एपीआई हिट करोगे ये वाले, तो ये वाली सर्विस तुम्हें देगी जिसका सिर्फ और सिर्फ काम ये रहेगा कि कूपन को बताए, क्योंकि यहाँ पे मिलियंस ऑफ यूजर्स ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, मतलब मिलियंस ऑफ यूजर है मेरे प्लेटफॉर्म पे. तो मुझे पूरी एप्लीकेशन को एक एप्लीकेशन में हैंडल नहीं कर सकता, ये हम लोग डिवाइड कर देते हैं स्मॉल माइक्रो सर्विसेज में. तो और हर एक माइक्रो सर्विस को पास एक्सेस होती है कि वो किस डेटाबेस पे अपनी फाइल को राइट कर रही है. और आई मीन यू कैन गिव इवन अ सिंगल माइक्रो सर्विस कैन हैव एक्सेस टू बोथ एसक्यूएल एंड नो एसक्यूएल डेटाबेसेस.
so that depends. But generally, ऐसा केस होता है. मतलब कि हम दोनों ही जो डेटाबेस है उनको इंडिपेंडेंटली चीजें वो करेंगे. नहीं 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 एक्चुअली मेरा क्वेश्चन क्या था, आई थिंक मेरा क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ. मेरा क्वेश्चन बेसिकली ये था कि मान लो हमने एक कूपन जारी किया और हम उस कूपन को हम स्टोर कर रहे हैं नो एसक्यूएल वाले डेटाबेस में. ठीक है, अब वो कूपन कोई यूजर यूज कर रहा है तो मैं जानना चाहता हूँ कि कितनी ट्रांजेक्शंस ऐसे हुई. ऑब्वियसली ट्रांजेक्शन से रिलेटेड डेटा जो हम एसक्यूएल डीबी में स्टोर करेंगे, तो कितनी ट्रांजेक्शंस ऐसे हुई जिसमें एक कोई एक्स वाई जेड कूपन यूज हुआ. मैं ये डेटा निकालना चाहता हूँ तो ऑब्वियसली मुझे दोनों ही डेटाबेस में से डाटा निकालना होगा, फिर उसके अकॉर्डिंग कुछ प्रोसेस में करके दिखाऊंगा. तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? क्या मुझे दोनों डेटाबेस के लिए अलग अलग क्वेरी चलानी पड़ेगी, या दोनों डेटाबेस के लिए कोई मैं सिंगल प्राइमरी की प्राइमरी कह रहा हूँ फॉरन की हम यूज करके, मतलब फॉरन की का मैं वो जानना चाहता था. ऐसे नहीं होगी. तो मतलब अगर तुम ये कह रहे हो कि कितने लोगों ने एक कूपन कोड यूज करके ट्रांजैक्शन किया हुआ है, मतलब मुझे तो दोनों डीबी को साथ में यूज करना चाहता हूं मैं कोई वो क्वेरी निकालने के लिए, तो वो काम कैसे हो रहा होगा? तो ये तो ट्रांजैक्शन का पार्ट हो गया ना. तो ये तो ट्रांजैक्शन का सिंपल एक फील्ड में आ जाएगा कि वेदर दिस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन वाज डन विद यूजिंग अ कूपन कोड और नॉट, एंड इफ द कूपन कोड देन व्हाट वाज द कूपन कोड. तो ये तो तुम एक पर्टिकुलर कूपन कोड की डिटेल्स MongoDB में स्टोर्ड है. MongoDB में स्टोर हम नहीं करेंगे ना वहाँ पे डिटेल्स उसकी, क्योंकि वो तो मैं अटैच कर दूंगा ना हर एक पर्टिकुलर एक सिंगल ट्रांजैक्शन में अटैच कर सकता हूँ ये दो इन्फॉर्मेशन. कूपन कोड का डिटेल्स क्या है? कूपन कोड का कोड ही होगा ना, वो थोड़े होंगे कि कूपन कोड किसने रिलीज किया, कब रिलीज किया, ये तो नहीं होती है ना. बट तुम्हारा केस ये है कि तुम क्या एक ऐसा केस जहाँ पे कि तुम्हें एक एक्स वाई जेड इन्फॉर्मेशन MongoDB में स्टोर है एंड एक इन्फॉर्मेशन है मान के चलो ABC जो कि SQL में स्टोर है. हाँ, मुझे उस केस में दोनों को एक्सेस करनी है तो मैं कैसे करूंगा? दोनों को बेसिस पे मुझे कुछ डाटा निकालना है तो मैं कैसे करूंगा? तो जनरली क्या होती है ना कि जितने भी ये हाईली स्केलेबल एप्स होते हैं, वेब एप्लीकेशन वो होते हैं, डेवलप होते हैं, तो इनका जो सबसे बड़ा फीचर ये होती है ना कि ये होती है कि ये जितना ज्यादा डिकपल करके बना सकूं एप्लीकेशन को, राइट? सो इफ एक्स ABC एंड ये दो अगर माइक्रो सर्विस काम कर रही है एक दूसरे से, तो ये इंडिपेंडेंट काम करनी चाहिए एक दूसरे से. मतलब जितना ज्यादा डीकपल का मतलब कि इन दोनों के बीच में लिंकेज नहीं होनी चाहिए. जितना ज्यादा लिंकेज होगा उतना ज्यादा चांसेस होगा कि देयर विल बी अ चांसेस ऑफ इनकंसिस्टेंसी और फेलियर, राइट? बिकॉज एंड दैट विल आल्सो टेक मच ऑफ टाइम व्हेन दीस पर्टिकुलर बोथ थिंग्स आर नॉट डीकपल्ड. सो जनरली ये लोग इन चीजों को इंडिपेंडेंट करके चलाते हैं. बट अगर ऐसा यूज केस आ रही है तो फिर इस पर्टिकुलर दोनों चीज को इस पर्टिकुलर सर्विस के पास MongoDB की भी एक्सेस होगी और SQL की भी एक्सेस होगी. एंड ये जो तुम बोल रहे हो कि क्या यहाँ से एक्सेस करूंगा, तो यहाँ से मैं सिर्फ एक रिक्वेस्ट जनरेट करूंगा. अगर मैं जनरली यहाँ पे भी इसको नहीं देते हैं डीकपल और भी हाईली स्केलेबल बनानी है, तो एक तुमने शायद सुनी होगी, किसी ने नहीं सुनी तो सही है, काफ्का नाम की एक चीज होती है. जैसे तुम लोगों ने वो सुनी वो पढ़ी होगी कि हमने एक क्यू यूज की थी, अगर तुम लोगों में ध्यान होगी कि सर ने क्यू यूज करके पढ़ाया था इसमें Node.js में रेडिस सर्वर वर्कर. हाँ, रेडिस सर्वर, और वहाँ पे हम लोगों ने वर्कर्स बनाए थे. हाँ, वर्कर्स पढ़े थे. तो वहाँ पे ये था कि अगर मल्टीपल ईमेल्स आ गए तो हम उनको कैसे हैंडल करने, तो हम लोगों ने एक वर्कर्स बनाए थे. उन वर्कर्स में क्यू यूज किया था, रेडिस कैश मेमोरी के लिए यूज किया था. एंड वहाँ पे एक वर्कर दे दिया था इसके लिए ही, क्या नाम था उसका, मेलर्स, मेल के लिए, पर्टिकुलर मेल के लिए. एंड वो क्यू चेक कर रहा था कि मेरे इस क्यू में कितने रिक्वेस्ट पड़े हुए हैं और उसको इंडिपेंडेंटली प्रोसेस कर रहा था. तो ये जो है ना, ये इवन ये दोनों ये वाली माइक्रो सर्विस जिसको कि इन दोनों चीज की जरूरत है ना, ये डायरेक्ट लिंक नहीं होगी इससे, क्योंकि मतलब हम लोग डीकपल कर रहे थे सब चीजों को, मतलब ताकि इंडिपेंडेंटली रिजल्ट्स लाके फिर हम कहीं यूज कर लेंगे उसको. तो मैं एक रिक्वेस्ट जनरेट करूंगा और उस रिक्वेस्ट को पुश कर दूंगा. बड़े लेवल पे काफ्का यूज होती है, मतलब मेरे कंपनी में तो काफ्का यूज होती है, और काफ्का मैं पुश कर दूंगा रिक्वेस्ट. अब काफ्का के पास एक्सेस होती है दोनों चीज की, इसके भी. काफ्का एक ऐसा होता है जो कि इसको मान के चलो जैसे वेबसॉकेट होते हैं ना, कि जब भी कोई एक मैसेज आया तो वो ब्रॉडकास्ट कर देता है अपने सर्वर्स को, और जितने भी उस सर्वर के सब्सक्राइबर्स होते हैं सब पे वो मैसेज ब्रॉडकास्ट चली जाती है. तो ये एक ऐसा मान लो, ये एक पाइपलाइन है जो कि इवेंट को ब्रॉडकास्ट करते रहता है, मॉनिटर करते हैं, इवेंट फायर करते रहता है. ये बोलता भाई मेरे पास ये इवेंट है, इसको मैं फायर कर रहा हूँ सबके पास, और अगर मुझे इसको इस इवेंट पे और ये सारे जो सर्विस होते हैं मैं इनमें लॉजिक लिखता हूँ इन इवेंट को लिसन करने के लिए, जो जो मेरे काम किया है ना. तो जैसे ही यहाँ पे इसने एक रिक्वेस्ट जनरेट किया और उसने इस काफ्का में डाल दिया एक इवेंट से, ये क्या करेगा, उस इवेंट को फायर करना स्टार्ट करेगा, ब्रॉडकास्ट करना स्टार्ट करेगा. एंड देन कोई एक
एक माइक्रो सर्विस होगी जो सेपरेट इस पर्टिकुलर यूज केस के लिए बनाई गई होगी, मतलब इसका काम इसी यूज केस के लिए नहीं होगा, बट क्योंकि ये इतनी हाईली स्केलेबल है तो हम इस यूज केस के लिए बना सकते हैं, और वो फिर कम्युनिकेट करेगी या फिर वो कम्युनिकेट करेगी वो जो तुमने बोला वो उसका काम वो होगा। तो ये होते हैं, तो जनरली क्या होती है जब भी जो एक क्योंकि ट्रांजेक्शन वाली जो सर्विस है काफी वो है तो हम लोग डिकपल कर देते हैं, तो मतलब हाईली स्केलेबल जगह पे ऐसे काम होते हैं। मतलब कोशिश ये रहती है कि जितना अलग रह सके, इंडिपेंडेंट रह सके उतना अच्छा है। जितना हाँ जितना इंडिपेंडेंट रह सके, आई मीन अगर तुम किसी ने किसी को ज्यादा इंटरेस्टिंग है ना तो यूट्यूब पे आप वीडियो देखना जाके इसकी नेटफ्लिक्स की माइक्रो सर्विस आर्किटेक्चर। सो द ओपनिंग लाइन उसकी ये है कि व्हेन यू ब्रीथ देर आर थाउजेंड ऑफ ऑर्गन्स ऑफ योर बॉडी दैट इज वर्किंग, बट ब्रीदिंग इज अ सिंपल थिंग दैट इवन यू डोंट फील दैट यू आर ब्रीदिंग, but if you go deep dive into your body you will feel there are thousands of organs that are working, that way you are breathing. In the same way when you make a request in Netflix or in every highly big application, you feel the user feel uska to kaam aise ho gaya jaise ki wo application matlab tumhare liye banayi gayi thi, but matlab it doesn't feel that thousands of things are getting done. To ye isliye hote hai kyunki har ek organ hai matlab jo bhi hai wo independent kaam kar rahi hai and they are working independently and ye sari cheeze independently kaam karti hai aur minimal coupling hoti hai, minimal coupling hai, jitna zyada coupling karoge utna zyada dikkat ho jati hai kyunki fir tum scale nahi kar paoge, aur isse kya hoti hai independent ke liye ki agar kuch error aati hai to tumhe pata chal jata hai ki is particular cheez mein error aa rahi hai mujhe, to main sirf mujhe sirf is particular cheez mein kaam karni hai and mujhe sirf is particular cheez ko test karni hai na ki is pure application ko, to usme ye bhi batayega ki what were the basic the challenge of a monolith application that was earlier in Netflix was in the starting and then how they scale it up to microservice architecture and what are the, then you can go and have a discussion over what is the advantage of microservice architecture and all that those thing, but yeah wo jo video aapne bataya hai uska link share kar doge WhatsApp pe? Ha main bhej dunga dekh lena. Okay चलो गाइस आई थिंक आज तो मेरे ख्याल से इसका नाम सिस्टम डिजाइन ही रख देना चाहिए था, बट सही है, चलो काफी डिस्कशन हो गया। चलो गाइस आई थिंक इट्स टाइम टू रैप अप, अगर किसी का और कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हो। हाँ मैं ये बोलना चाह रहा था कि आई मीन इन द टुडे सिनेरियो द डेवलपमेंट इज सो फास्ट दैट व्हेनेवर वी फेस दैट वी आर नॉट सॉल्विंग दिस पीपल, आई मीन थाउजेंड्स ऑफ गाइस आर देयर दे कम अप विद अ न्यू सॉल्यूशन, एंड इस पर्टिकुलर चीज के लिए जो मैंने ये बताया था कि फिनटेक कंपनी में एसक्यूएल यूज करते हैं, इवन ओरेकल हैज डन सम डेवलपमेंट एंड दे हैव नाउ ट्राइंग टू रिमूव दैट मोनोलिथ आर्किटेक्चर, तो वहां पर भी डेवलपमेंट चल रही है, प्रोजेक्ट चल रही है, बट अरे यार एक नया, डू यू गाइस नो व्हाट इज द डेटाबेस दैट फोन पे यूजेस? आई हैव नो आईडिया। सो फोन पे यूजेस एरोस्पाइक डेटाबेसेस, एंड एरो स्पाइक बेसिकली इफ आई कैन गो डाउन दे विल शो कि कहाँ यूज करती है, कौन कौन सी कंपनी यूज करती है इनको। राइट तो आप देखोगे डोवे यूज करती है, निल्सन, ये सारे के सारे फिनटेक कंपनीज है, मेजरली फिनटेक कंपनीज एरो स्पाइक यूज करती है, यहाँ पे लिखा भी होगा कहीं पे तो लिखा है। सो बेसिकली इस पर्टिकुलर यूज केस को हैंडल करने के लिए, क्योंकि ये एक ऐसा चीज था कि डेटा पर्सिस्टेंस भी नहीं हो रही है, मतलब ये एटोमिसिटी होल्ड नहीं कर रही है, एंड वी कैन नॉट, ये जितने भी पेमेंट प्लेटफॉर्म कंपनी थे इन्होंने डेवलप किया, मतलब डेवलप हुआ एरोस्पाइक का, और पेपैल भी यूज करता है इसको, फोन पे भी यूज करती है, और जितने भी वो कंपनियां ये यूज करती है, एंड ये एक ऐसा डेटाबेस है जो कि नो एसक्यूएल फीचर भी प्रोवाइड करता है। राइट इफ आई गो टू गो दिस पर्टिकुलर thing, even Flipkart and PhonePe both uses these databases, and ye basically us particular abhi jo hum log ne use ke baat kar rahe the ki jahan pe atomicity bhi valid karni chahiye and mujhe NoSQL bhi use karni hai, is particular cheez ke liye ye discovery hua tha Aerospike, to iske bare mein agar kisi ko zyada interesting hai to pad sakte ho aake. Chalo guys, so sahi hai, kafi ho gaya discussion aaj, koi doubt hai to pooch sakte ho, nahi to fir we can wrap up today's discussion. No doubts, thank you. Okay guys, thank you for joining, bye.